तो कैसा लगा आपको मेरा छोटा सा कंटेंट? उम्मीद करता हूँ अच्छा लगा होगा यार। मेरे पास कल बिल्कुल भी टाइम नहीं था, बिल्कुल भी टाइम कि मैं वीडियो बना सकूँ। क्योंकि मैं बहुत ही ज़्यादा वाला बिजी था, मुझे किसी के साथ कहीं जाना था और उसके बाद घर का भी कोई काम था। आपको मालूम है मेरे शो का काम चल रहा है और जो मैं लाइट्स लेके आया था वो फिटिंग भी करवानी थी। तो टोटली बहुत ही ज़्यादा वाला बिजी था। तो मैंने अपना कमेंट बॉक्स खोला, कमेंट बॉक्स में मैंने देखा कि कुछ लोग बोल रहे हैं कि जो बेनेली की साउंड है प्लीज़ उसका एक अलग सा रिव्यू दो। तो मैंने बेनेली की साउंड का एक अलग सा रिव्यू कर दिया और छोटा सा क्लिप बना दिया। तो बस मेरे पास अभी भी टाइम नहीं, मुझे अभी कहीं पे जाना है स्टिल। तो उम्मीद करता हूँ आपको मेरा छोटा सा ये इतना सा कंटेंट अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो लाइक कर दो, चैनल में नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन प्रेस कर दो जिससे कि मेरे नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले आए। उतनी देर जाके मेरी पुरानी वीडियो देखो और मजे लो। खैर ये तो छोटा सा वीडियो था, मतलब वीडियो भी क्या छोटा सा कंटेंट भी नहीं बोल सकते इसको, तो मैं ऐसे ही बस टाइम पास बोल सकते हैं, वो था ये। तो चलो मैं मिलता हूँ आपको अपने न्यू वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।